हेलो फ्रेंड, नमस्ते, सत श्री अकाल। हम निकल चुके हैं फिर से पांवटा साहिब गुरुद्वारा दर्शन करने के लिए। चलो फ्रेंड्स, अभी चलिए, हमने नवी गाड़ी ली है और देखो भांजा भी जा रहा है मेरे साथ में, छुट्टियों में रहने आया हुआ था। तो हम दर्शन करने जा रहे हैं। नवी गाड़ी के लिए ली है तो दर्शन करना तो बनता है। मेरे हस्बैंड कहते हैं मैंने चलना है, चलो हम सब चलते हैं, दर्शन करके आते हैं। और बाबा जी को हम अपनी तरफ से थैंक यू बोल के आएंगे। इतना कुछ हमारे को बाबा जी ने दिया है, इसका बहुत बहुत धन्यवाद करने जा रहे हैं। आगे भी ऐसे ही हमारा काम बनता रहे, और क्या चाहिए इंसान को। तो आप सभी भी दर्शन कीजिए हमारे साथ साथ। अब आ गए हैं पेट्रोल पंप पर। पेट्रोल भरवाएंगे, सीएनजी लगवा रहे हैं साथ में, दिक्कत ना होता कि आगे जाके। चलो फ्रेंड्स चलते हैं। खाने पीने का सामान मैंने फ्रेंड रख लिया है, चिप्स लिए हैं और बच्चे टॉफ़ियाँ वगैरह भी ले आए थे, कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे। और मैंने अपना सामान भी रख लिया है, हाजमोला वगैरह, क्योंकि मेरे को और कुछ तो खाना मन ही नहीं करता। और थोड़ी सी कोल्ड ड्रिंक पी लूँगी, साथ में बच्चे भी पी लेंगे। और गर्मी बहुत पड़ रही है फ्रेंड्स। पानी की बोतलें भी हमने रख ली हैं, बहुत बड़ी वाली। और उसके बाद साथ देखो कितनी गर्मी हो रही है। फ्रेंड पहुँच के आपको भी दर्शन कराएंगे, जरूर कीजिएगा दर्शन। और हम पहुँचते हम जाएंगे थोड़ी देर सुविधा में। इनका फ्रेंड रहता है वहाँ पे, उन्होंने कोई सामान मंगाया था, हम उनको दे के फिर हम वापस चले गए। मंडी लगी हुई है, फ्रूट वगैरह, जूस वगैरह, जगह जगह मीठा पानी भी बढ़ रहा था फ्रेंड्स। हमने तो पिया नहीं, क्योंकि मन ही नहीं किया पीने का। और जो पानी पिला था अच्छी बात है, गर्मी बहुत पड़ रही है। देखो बच्चों ने फिर से पैकेट खोला है, अपने लिए खाने पीने का सामान निकाल रहे। खाते पीते जाओ, एंजॉय करो। ये देखो फिर चारों तरफ ही जंगल ही जंगल है। कई फैक्ट्रियाँ बनी हुई हैं, कहीं कुछ बना हुआ है। फैन जो चलाने वाला इंसान है वो थक जाता है चलाते चलाते। बैठ के चलाना वो टाइम लगता है, आसान नहीं है ड्राइविंग करना। ये देखो हाय हाय कर ही जा रहा है, हेलो हेलो हाय हाय। फ्रेंड्स मेरा ये भांजा कुछ भी नहीं खाता, पता नहीं क्यों। ये सब्जी कुछ नहीं खाता, ये सिर्फ खाता है नमक वाली परांठी और चीज़ वगैरह तो खा लेता है, बस ये सब्ज़ी नहीं खाता फ्रेंड्स। आई होप ये सब्ज़ी खाने लग जाए, कहीं पे भी ले जा सकते हैं फिर तो इसे। मैंने इसको खाने पीने का इतना सामान नहीं दिया ताकि इसको उल्टी ना होए। इसको उल्टी होती है फ्रेंड्स, फिर भी मैंने इसे गोली खिला दी थी अपने साथ साथ। वो शोर नहीं पाते। रास्ता ख़राब है कई जगह, क्योंकि पुल बन रहा है, इस करके रास्ता भी ख़राब हो रहा है। 1 घंटा यहाँ रुकेंगे। हाँ पुल बन जाएगा, काफ़ी साल लगेंगे पुल बनने में भी, अभी बहुत काम पड़ा है यहाँ पर। ये देखो फ्रेंड्स हम यहाँ पे आ गए हैं। फ्रेंड ये हथनी कुंड डैम है जहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे ऊँट भी है, लोग ऊँट की सवारी कर रहे हैं, घूमने आए हुए हैं, छुट्टियाँ मनाने। गाड़ी भी है फ्रेंड, यहाँ गाड़ी घोड़ी भी है बच्चों के चलाने के लिए, ताकि बच्चे तंग ना करें, एंजॉय करें। अभी हम बोटिंग करने जा रहे हैं फ्रेंड। ये देखो यहाँ बोटिंग हो रही है और जा रहे बच्चे, एंजॉय करेंगे बोटिंग में बैठ के हम सब भी। हाँ ये देखिए यहाँ पे सारे मेला लग रहा है, मेले लगे हुए हैं यहाँ पे। ये देखो मैं तो फर्स्ट बार आए हैं हम तो यहाँ पे। चलो यहाँ जो कुछ भी, अब देखो ये एंजॉय कर लेते हैं। छुट्टियाँ मनाने आए हैं सबके सब यहाँ पर, हम भी छुट्टियाँ मनाने। देखो कितना पानी है यहाँ पे। हम बोटिंग के लिए जा रहे हैं, नीचे उतर रहे हैं। फ्रेंड्स आप जब भी आओ तो यहाँ पे बोटिंग करके जाना, बहुत मज़ा आएगा आपको। हमारा तो फर्स्ट बार गए थे, हमको तो अच्छा लगा। आप भी आना और आप भी इंजॉय करना। देखो अब जैकेट वगैरह देंगे, भी टिकट वगैरह ले रहे हैं इसके पापा। एंजॉय एंजॉय एंजॉय, चलो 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 पालो जैकेट फटाफट। पीछे है वो पहाड़ भी दिख रहे हैं। ये देखो यहाँ पीछे ना पूरा पहाड़ है फ्रेंड, यहाँ से दिख रहा होगा आपको। ये देखो यहाँ से पहाड़ जूम करके दिखा रही थी मैं आपको।
जब हम इसमें खड़े होंगे पैर से इतना हिल रहा था ये, हम देखो पूरा ही हिल जाता था जैसे पानी का भाव आता था ना, ऐसे लगता था अभी गिरेंगे, लेकिन बैलेंस बना के खड़े रहो। ये देखो फैंस हमने पा लिए। बोटिंग के लिए आजो कितने हैं भाई जी? फ्रेंड मैं भी जा रहा हूँ, ऐसे बोलना अपनी वीडियो में डालेंगे ना। फ्रेंड्स एंजॉय, हम जा रहे हैं बोटिंग से। तो ठंडा ही होता है, बस सब यहीं से ब्रेक मार देना। तो ठंडा ही होता है, बस सब यहीं से ब्रेक मार देना।
जय करिए आके करिए थोड़ा सा जय कड़ी इधर आते जाना इधर हाँ जी कैसा रहा It's so amazing and I am scared also because of this child. हम पहुंचने लगे हैं पौंटा साहिब गुरुद्वारा। बस थोड़ा सा ही रास्ता बचा है। अभी गए हैं पैसे निकालने। फ्रेंड्स गुरुद्वारा आ गया, ये देखो पौंटा साहिब गुरुद्वारा। सत श्री अकाल, वाहिगुरू जी खालसा वाहिगुरू जी फतेह। जल्दी चलो। मानो दे दे चलो अंदर ले ले। डॉन तो वही क्या होता है। जय वहाँ पे नहा भी रहे हैं। देखो पापा प्लीज वहाँ पे बंदे नहा भी रहे हैं। यहाँ से वहाँ जाना पड़ेगा।
चम्मच चम्मच कोई और ले लेना पानी के लिए क्या है ये? आ चुके हैं अब हम वापस जा रहे हैं करनाल अपने घर। गीत बीमार हो गई है, देख लो उल्टियां कर करके बुरा हाल है बड़ा इसका। ये देखो मेरे पास स्लीप की है और उसने रोटी नहीं खाई। एक फ्रेंड है है विदाउट सब्जी हमारे घर का, ये कुछ भी नहीं खाता है गाइस। बार अपनी गाड़ी में घूमने आए टाटा पंच में, और ये देखिए हम पहली बार अपनी नई गाड़ी में पोंटा साहिब के दर्शन करने आए थे और हमने दर्शन कर लिए हैं और अब हम घर जा रहे हैं। हमको बहुत मजा आया अपनी नई गाड़ी में। नेट करनाल 118 किलोमीटर्स। अब बंदा ये देखो हाथी देखना देख लिया, बच्चा भी देख लिया। वो छाप कर क्या दिखते हैं, क्रॉस करते हैं रोड। अरे पीछे क्या यहाँ पे है क्या? अरे वो पोस्टर मतलब यहाँ शेर होता है हाथी भी, पर वो अपने घर में होता है। घर ही तो ये उसका घर ही तो है पूरा। कोल्ड ड्रिंक जा रही है। फिर वो जंगल का राजा क्यों? जंगल का राजा कोल्ड ड्रिंक तो भाई कोल्ड ड्रिंक अरे वो जा रही है। अच्छा कैंपा पानी भी है। पन्नी भी है। जब तक ये नीचे वाले पार्ट से टच नहीं तब गिरता। छोड़ यहाँ से लोहे वाला स्लिप।
झूम के जा ही तो रहे हैं। आ बंदर है। बांदर होते बांदर। हेलो भाई, ओए हेलो भाई, क्या हाल चाल? खाना खुना मिल रहा है? बना रहे होते तू टाटा कर रहा है